हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत करता हूं मैं अपने एक और मिनी व्लॉग में। आज के मिनी व्लॉग की शुरुआत हो रही है आसपास के नज़ारों से, हमारे घर के आसपास के। इसके बाद यहाँ पर नाश्ते के बाद बताया तो ये मिनी नाश्ता था। सबसे पहले तो लेज़ का पैकेट, बॉर्बन और एक हल्दीराम का पैकेट खा लिया था हमने पंजाबी तड़के का। और मेन नाश्ते के बाद बताया तो गर्मा गर्म फुलके थे और यहाँ पर गोभी और आलू की सब्जी थी, मिक्स वाली लोहे की कढ़ाई वाली, बहुत टेस्टी हो रही थी। इसके बाद उसी सेम कढ़ाई में मम्मी ने बाद में कढ़ी बनाई थी, दिन के टाइम की कढ़ी पकौड़ा। और आजकल तो कुछ ज़्यादा ही हम स्नैक्स वगैरह खाने लग गए हैं। गुड्डे के बिस्किट थे और चाय थी शाम के टाइम पे, और चुन्नू मुन्नू से मिलने आ गए थे हम शाम के टाइम। खाना खुना उन्होंने सब कुछ खा रखा था, दोबारा पत्ते पुत्ते हम लोगों ने डाल दिए थे और लास्ट में खाना खुना भी दे दिया था। छोटी पूंछ और उसके बच्चे को भी दिया था हमने कमरे में, और चुन्नू मुन्नू को तो उनके कमरे में दिया था हमने अलग करके दाल भात फिर से। और रात के टाइम हमने भी खाया था दाल और भात, और थोड़ा सा मैंने सैलेड ले लिया था, वो था हमारे पास में अनियन थोड़ा सा कटा हुआ था। आप लोगों ने क्या खाया बताएंगे ज़रूर। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।